कमल घनशाला जी, डॉक्टर शुक्ला और सभी आदरणीय शिक्षकगण, गणमान्य अतिथिगण, देवियों, सज्जनों और बच्चों, आप सभी को मेरा नमस्कार। पिछले साल से ही बात हो रही थी देहरादून आने के लिए, और देहरादून वैसे भी मेरा पसंदीदा शहर है और बहुत मुमकिन है कि मैं 1-2 साल में आप लोगों के साथ ही आ जाऊं रहने। प्रोग्राम का फॉर्मेट रहेगा कुछ गज़लें, कुछ नगमे। तो आगाज़ करते हैं कुछ गज़लों से, उसके बाद नगमे हम लोग साथ साथ गाएंगे मिलके। गज़लें मेरे ओरिजिनल कॉम्पोजिशंस हैं, आपने शायद ना सुनी हो पहले। ये कलाम है जनाब शिव कुमार बिलग्रामी साहब का। उसके पहले कुछ अशार मुझे याद आते हैं जनाब राजेश रेड्डी साहब के। हमने जिस तरह से अपनी ज़िंदगी जिस तरह से डिज़ाइन की है, उसमें ज़्यादातर जो समय है वो सर्वाइवल इश्यूज़ के इर्द गिर्द ही रहता है। चाहे कोई भी क्लास हो, आप देखिए इसेंशियली स्पीकिंग ज़्यादातर हम लोग सर्वाइवल में ही व्यस्त रहते हैं। तो जो फाइनर, जो सटल मोमेंट्स हैं लाइफ के, जिनसे दरअसल मानी हमें मिलते हैं जीने के, वो कहीं खो जाते हैं या पीछे छूट जाते हैं। यूं ही जीना है इस जहान में क्या, यूं ही जीना है इस जहान में क्या, उम्र गुजरेगी इम्तिहान में क्या। खुल के कह जिंदगी जो कहना है, खुल के कह जिंदगी जो कहना है, बोलती है दबी जबान में क्या। इस ज़मीं ने तो बेकरार रखा, इस ज़मीं ने तो बेकरार रखा, चैन पाएंगे आसमान में क्या। बेच दी क्यों जिंदगी दो चार आने के लिए। नई जनरेशन के लिए बता दूं कि आना एक करेंसी हुआ करती थी हमारे ज़माने से भी पहले, और बहुत वैल्यू थी उस समय 4 आने की। 4 आने में 25 कंचे आ जाया करते थे।
बेच दी क्यों जिंदगी दो चार आने के लिए, बेच दी क्यों जिंदगी दो चार आने के लिए। एक दो लम्हे तो रखता मुस्कुराने के लिए, एक दो लम्हे तो रखता मुस्कुराने के लिए। बेच दी क्यों जिंदगी दो चार आने के लिए। किस लिए किसके लिए तुम दौड़ते हो रात दिन, किस लिए किसके लिए तुम दौड़ते हो रात दिन। आज भी रोया है बच्चा गोद आने के लिए, आज भी रोया है बच्चा गोद आने के लिए। एक दो लम्हे तो रखता मुस्कुराने के लिए। बेच दी क्यों जिंदगी दो चार आने के लिए। गाँव में माँ बाप तुमको याद करते हैं बहुत, गाँव में माँ बाप तुमको याद करते हैं बहुत। वक्त थोड़ा सा निकालो गाँव जाने के लिए, वक्त थोड़ा सा निकालो गाँव जाने के लिए। एक दो लम्हे तो रखता मुस्कुराने के लिए। बेच दी क्यों जिंदगी दो चार आने के लिए, दो चार आने के लिए, दो चार आने के लिए। हम में से बहुत सारे लोग अभी भी गांव की पृष्ठभूमि से जुड़े हुए हैं या किसी न किसी रूप में
अभी भी वहाँ से आते हैं या जुड़े हुए हैं। ऐसा है या मैं गलत कह रहा हूँ? तो गांव का नॉस्टैल्जिया लिए हुए एक गज़ल है, शायर जनाब शिव कुमार बिलग्रामी। समय के साथ साथ गांव भी बदल गए, बड़े आंगन छोटे हो गए, कच्चे घर ईंट के हो गए। वो बज़्मे ज़िंदगी बदली, वो रंगे शायरी बदला। मेरे एक और शायर दोस्त हैं जनाब देवमणि पांडे, उनकी एक गज़ल याद आती है। कागज़ों में है सलामत अब भी नक्शा गांव का, कागज़ों में है सलामत अब भी नक्शा गांव का, पर नजर आता नहीं पीपल पुराना गांव का। सुख में दुख में धूप में जो सर पे आता था नजर, सुख में दुख में धूप में जो सर पे आता था नजर, गुम हुआ जाने कहां वो लाल गमछा गांव का। छोड़ आए थे जो बचपन फिर नजर आया नहीं, छोड़ आए थे जो बचपन फिर नजर आया नहीं, हमने यारो छान मारा चप्पा चप्पा गांव का। कभी जब गाँव जाता हूँ, कभी जब गाँव जाता हूँ तो बचपन ढूंढता हूँ मैं। कभी जब गाँव जाता हूँ तो बचपन ढूंढता हूँ मैं। नए घर में पुराने घर का आंगन ढूंढता हूँ मैं। कभी जब गाँव जाता हूँ। पुराने घर की दीवारों में दिखता है अगर ताखा, ताखा जिसे हम आला भी बोलते हैं। पुराने घर की दीवारों में दिखता है अगर ताखा, तो उस ताखे में अपना टूटा दर्पण ढूंढता हूँ मैं। तो उस ताखे में अपना टूटा दर्पण ढूंढता हूँ मैं। कभी जब गाँव जाता हूँ।
शेर पे तवज्जो चाहूँगा। मेरे बचपन का कोई दोस्त आता है अगर मिलने, मेरे बचपन का कोई दोस्त आता है अगर मिलने, तो उसके दिल में पहले सा सगापन ढूंढता हूँ मैं, तो उसके दिल में पहले सा सगापन ढूंढता हूँ मैं। कभी जब गाँव जाता हूँ तो बचपन ढूंढता हूँ मैं, नए घर में पुराने घर का आंगन ढूंढता हूँ मैं। कभी जब गाँव जाता हूँ, कभी जब गाँव जाता हूँ, कभी जब गाँव जाता हूँ। बहुत शुक्रिया। बचपन की बात हो रही थी तो ये नगमा बहुत पहले मैंने बचपन में ही सुना था। जिंदगी के सफ़र में गुजर जाते हैं जो मकाम, वो फिर नहीं आते। तो उस समय मकाम मुझे शायद मकान सुनाई पड़ा, जानता नहीं था और समझ में भी नहीं आता था। लगता था उसी तरफ से फिर से गुजर जाओ तो क्यों नहीं आएंगे, लेकिन अब उम्र गुजारने के बाद ये पता लगा है कि नहीं आते। सुबह आती है, रात जाती है, वक्त चलता ही रहता है, रुकता नहीं। सुबह आती है, रात जाती है, वक्त चलता ही रहता है, रुकता नहीं। एक पल में ये आगे निकल जाता है, आदमी ठीक से देख पाता नहीं, और पर्दे पे मंजर बदल जाता है। एक बार चले जाते हैं जो दिन रात सुबह शाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। एक नया अंतरा अजय साहब ने लिखा है। यूं तो सब कुछ है
आज जीवन में एक खलासा है जो दिल से जाता नहीं। यूं तो सब कुछ है आज जीवन में, एक खलासा है जो दिल से जाता नहीं। इसको भर पाना अब गैर मुमकिन सा है। आ गई जिंदगी की भी पतझड़, मगर आँख में जैसे अश्कों का सावन सा है। वो जो आते थे लेकर बहारों के पुरलुत्फ शाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। फूल खिलते हैं, ये तो गा सकते हैं आप हमारे साथ। फूल खिलते हैं, लोग मिलते हैं, पतझड़ में जो फूल मुरझा जाते हैं, वो बहारों के आने से खिलते नहीं। कुछ लोग एक रोज जो बिछड़ जाते हैं, वो हजारों के आने से मिलते नहीं। उम्र भर चाहे कोई पुकारा करे उनका नाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। एक और नगमा, उसके बाद गजलों पे लौटते हैं वापस। इस बार हम साथ मिलके गाएंगे, और ये नगमा तो यंग जनरेशन ने भी सुना होगा। Probably with their mom and dad watching this serial, you know. It was quite popular in recent times. इसमें दो नए अंतरे हैं, अजय साहब ने लिखे। कीबोर्ड थोड़ा कम आ रहा है मुझे, फीडबैक कीबोर्ड। अपनी धारा से है जैसे
इस नदिया का रिश्ता। पहचान में आया नगमा? इस अंतरे में एक लफ्ज़ आता है जावेद। जावेद का मतलब होता है इटर्नल, कभी न ख़त्म होने वाला। अपनी धारा से है जैसे इस नदिया का रिश्ता, उतना ही जावेद है तेरे मेरे दिल का किस्सा। बड़े अच्छे लगते हैं, बड़े अच्छे लगते हैं ये धरती, ये नदिया, ये रहना और तुम। बड़े अच्छे लगते हैं ये धरती, ये नदिया, ये रहना और तुम। पास कितने दूर हैं चाँद सितारे, हम तुम कितने पास हैं, कितने दूर हैं चाँद सितारे। सच पूछो तो मन को झूठे लगते हैं ये सारे, मगर सच्चे लगते हैं ये धरती, ये नदिया, ये रहना और तुम। बड़े अच्छे, लेट्स सिंग इट टुगेदर। बड़े अच्छे लगते हैं और once more, बड़े अच्छे लगते हैं ये धरती, ये नदिया, ये रहना और तुम। एक और नया अंतरा। तू है पास, तेरे होने से गाती है तन्हाई। तू है पास, तेरे होने से गाती है तन्हाई। दिल के हर धड़कन में जैसे बजती है शहनाई। बड़े अच्छे लगते हैं ये धरती, ये नदिया, ये रहना और तुम। बड़े अच्छे लगते हैं तुम।
मुझे बेहद खुशी है कि यहाँ पे गज़ल सुनने वाले हैं, क्योंकि अक्सर हमें परसुएड करना पड़ता है गज़ल सुनाने के लिए। जावेद अख्तर साहब का कलाम है। याद उसे भी एक अधूरा अफसाना तो होगा। याद उसे भी एक अधूरा अफसाना तो होगा। कल रस्ते में उसने हमको, कल रस्ते में उसने हमको पहचाना तो होगा। याद उसे भी एक अधूरा अफसाना तो होगा। डर हमको भी लगता है रस्ते के सन्नाटे से। बहुत ही सटल इमोशन है। डर हमको भी लगता है रस्ते के सन्नाटे से, लेकिन एक सफर पे दिल अब जाना तो होगा। लेकिन एक सफर पे दिल अब जाना तो होगा। कल रस्ते में उसने हमको, कल रस्ते में उसने हमको पहचाना तो होगा। याद उसे भी एक अधूरा अफसाना तो होगा। कुछ बातों के मतलब हैं और कुछ मतलब की बातें रे।
कुछ बातों के मतलब हैं और कुछ मतलब की बातें, जो ये फर्क समझ लेगा वो दीवाना तो होगा। जो ये फर्क समझ लेगा वो दीवाना तो होगा। इस शेर में ह्यूमन कॉन्शियंस की तरफ इशारा है। कई बार कोई अनएथिकल मीन्स से आगे तो बढ़ जाता है, लेकिन कॉन्शियंस से नहीं बच पाता। जीत के भी वो शर्मिंदा है, हार के भी हम नाज़ान। जीत के भी वो शर्मिंदा है, हार के भी हम नाज़ान। कम से कम वो दिल ही दिल में ये माना तो होगा। कम से कम वो दिल ही दिल में ये माना तो होगा। कल रस्ते में उसने हमको, कल रस्ते में उसने हमको पहचाना तो होगा। याद उसे भी एक अधूरा अफसाना तो होगा। अफसाना तो होगा। एक और गज़ल, एक यंग शायर हैं संजू शब्दिता, उनकी लिखी हुई एक गज़ल है और मतलब बड़ा खूबसूरत है। बहुत आसान लफ्ज़ हैं, लेकिन जो शब्द संयोजन है वो बहुत ही खूबसूरत है। ये गज़ल मैं पहली बार ही पेश कर रहा हूँ। और ये गज़ल आप भी गा सकते हैं सब। सारा कसूर उसका है, सारा कसूर उसका है। कहता था जाने जा, सारा कसूर उसका है। कहता था जाने जा, बोला तुम्हें भी इश्क है तो हमने कह दी हाँ। सारा कसूर उसका है, कहता था जाने जा, बोला तुम्हें भी इश्क है तो हमने कह दी हाँ हाँ। सारा कसूर उसका है।
तौबा तुम्हारी बज़्म से ऐ इश्क़ नामुराद। तौबा तुम्हारी बज़्म से ऐ इश्क़ नामुराद। तौबा तुम्हारी बज़्म से ऐ इश्क़ नामुराद। आने का रास्ता तो है, जाने का दर कहाँ। सारा कसूर उसका है, कहता था जाने जा। बोला तुम्हें भी इश्क़ है तो हमने कह दी हाँ। सारा कसूर उसका है। हमने जला दिए थे कहानी के सब वरक पेजेस। हमने जला दिए थे कहानी के सब वरक। बुझ तो गई वो आग, वो उड़ता रहा धुआं। और गजल का जो सबसे खूबसूरत शेर है, थोड़ी सी देर खुद को समझने में क्या हुई। थोड़ी सी देर खुद को समझने में क्या हुई। थोड़ी सी देर खुद को समझने में क्या हुई। ताउम्र अपने होने का होता रहा गुमा। सारा कसूर उसका है, कहता था जाने जा। बोला तुम्हें भी इश्क़ है तो हमने कह दी हाँ। सारा कसूर उसका है, कहता था जाने जा। बोला तुम्हें भी इश्क़ है तो हमने कह दी हाँ। सारा कसूर उसका है, सारा कसूर उसका है। आप लोग इतनी मोहब्बत से गज़ल सुन रहे हैं, मुझे लगता है मैं गज़ल ही गाता रहूं। रात की सतह पे उभरे तेरे चेहरे के नुकूश। रात की सतह पे उभरे तेरे चेहरे के नुकूश। वही चुपचाप सी आंखें, वही सादा सी नजर, वही ढलका हुआ आंचल, वही रफ्तार का खम, वही रह रह के लचकता हुआ नाजुक पैकर। तू मेरे पास न थी, तू मेरे पास न थी, फिर भी सहर होने तक तेरा हर सांस मेरे जिस्म को छूकर गुजरा। कतरा कतरा तेरे दीदार की शबनम टपकी, लम्हा लम्हा तेरी खुशबू से मुअत्तर गुजरा। अब यही है तुझे मंजूर तो ए जाने करार,
मैं तेरी राह न देखूंगा सियाह रातों में। ढूंढ लेंगी मेरी तरसी हुई नजरें तुझको, नगमा ओ शेर की उमड़ी हुई बरसातों में। अब तेरा प्यार सताएगा तो मेरी हस्ती तेरी मस्ती भरी आवाज में ढल जाएगी, और ये रूह जो तेरे लिए बेचैन सी है गीत बनकर तेरे होंठों पे मचल जाएगी। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए। ये जिंदगी तेरी जुल्फों की नर्म छाँवों में गुजरने पाती तो शादाब हो भी सकती थी। ये तीरगी जो मेरी ज़िस्त का मुक़द्दर है, तेरी नज़र की शुआओं में खो भी सकती थी। अजब न था कि मैं बेगाना-ए अलम रह कर तेरे जमाल की रानाइयों में खो रहता। तेरा गुदाज बदन, तेरी नीम बाज आँखें, इन्हीं हसीन फसानों में महबूब हो रहता। इन्हीं हसीन फसानों में महबूब हो रहता। पुकारती मुझे जब तलखियाँ ज़माने की, तेरे लबों से हलावत के घूंट पी लेता। हयात चीखती फिरती, हयात चीखती फिरती बरहना सर, और मैं घनेरी जुल्फों के साए में छुप के जी लेता।
घनेरी जुल्फों के साए में छुप के जी लेता। मगर ये हो न सका, मगर ये हो न सका। और अब आलम है कि तू नहीं, तेरा गम, तेरी जुस्तजू भी नहीं। गुजर रही है कुछ इस तरह जिंदगी जैसे इसे किसी के सहारे की आरजू भी नहीं। जमाने भर के दुखों को लगा चुका हूं गले, गुजर रहा हूं अनजानी रह गुजारों से। मुहीब साए मेरी समत बढ़ते आते हैं, हयात व मौत के पुरहौल खारजारों से। न कोई जादा न मंजिल न रोशनी का सुराग, भटक रही है खलाओं में जिंदगी मेरी। इन्हीं खलाओं में रह जाऊंगा कभी खोकर, मैं जानता हूं मेरी हमनफस। मगर यूं ही कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। तुम साथ न दो मेरा, चलना मुझे आता है। हर आग से वाकिफ हूँ, जलना मुझे आता है। तदबीर के हाथों से तकदीर बनानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। एक नया अंतरा अजय साहब ने लिखा है इसमें। ये वक्त की फितरत है, माहौल बदल देगा। खुशियों ने जो छोड़ा है, तो दर्द भी चल देगा। ये वक्त की फितरत है, माहौल बदल देगा। खुशियों ने जो छोड़ा है, तो दर्द भी चल देगा। खुशियाँ हों के आंसू हों, सब कुछ यहाँ फानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। Yeah.
जिंदगी तेरी मेरी। एक बार और ना सुरीला गा रहे हैं आप लोग। एक प्यार का मौजों की जिंदगी और तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। जो दिल को तसल्ली दे, जो दिल को तसल्ली दे, वो साज उठा लाओ। दम घुटने से पहले ही आवाज उठा लाओ। जो दिल को तसल्ली दे, वो साज उठा लाओ। दम घुटने से पहले ही आवाज उठा लाओ। खुशियों का तरन्नुम है, अश्कों की ज़बानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। बहुत अच्छा लग रहा है। एक बार और। एक प्यार एक प्यार का नगमा है। एक प्यार का नगमा है। एक प्यार का नगमा है।